हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल डीपीएससी डायरीज। आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है हुपिंग कफ। हुपिंग कफ यानी जिसे हिंदी में काली खांसी भी कहा जाता है। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि ये हुपिंग कफ जैसी बीमारी आखिर है क्या। व्हाट इज हुपिंग कफ? हुपिंग कफ क्या होता है? Whooping cough is a serious infection of the lungs and airways. It is caused by a bacteria called Bordetella pertussis. Next point, it spreads easily from one person to another person through coughs and sneezes. अब आइए समझते हैं कि ये है क्या। ये एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो हमारे लंग्स और सांस की नाली को क्या करता है, इफेक्ट करता है। इसका वायरस का नाम है बोर्डेटेला पर्टिसिस। जब कोई इफेक्टेड पर्सन खांसता है या छींकता है तो जर्म्स हवा में फैलते हैं। मतलब जर्म्स क्या करते हैं, हवा में फैलते हैं और दूसरे लोग भी बीमार हो सकते हैं। अब इसमें क्या है, इसे बताया है कि हवा में उसके जर्म्स फैलते हैं जब वो खांसता या छींकता है। बैक्टीरियल का नाम बताया गया, एक बैक्टीरियल डिजीज है ये जिसका नाम है बोर्डेटेला पर्टिसिस। नेक्स्ट, की सिम्टम्स। फर्स्ट है सिवियर कफिंग फिट्स दैट आर हार्ड टू स्टॉप। Second, a whooping sound when the person breathes in after coughing. Third, running nose and fever in early stages like a cold. Fourth है vomiting after coughing sometimes. Fifth, tiredness and difficulty breathing. इसके की सिम्टम्स हैं, बहुत ज़्यादा खांसी होती है रुक रुक कर, मतलब इसमें खांसी रुक रुक कर होगी बहुत ज़्यादा। खांसी के बाद एक अजीब सा साउंड आता है हुप हुप का, इसी वजह से इसका नाम है हुपिंग कफ। बच्चे कभी कभी खांसी के बाद वॉमिट भी कर देते हैं, सांस लेने में दिक्कत होती है और थकान लगती है। ये पांचों हमारे की पॉइंट्स हैं इस बीमारी के। नेक्स्ट, हु गेट्स इट? Who gets it? Babies and young children are most at risk. It can be dangerous for infants under 1 year of under 1 year of age। जो बच्चा 1 साल का होता है उसके लिए ये बहुत ज़्यादा डेंजरस है। Adults and older children can also get it and spread it। अब इसमें बात की है कि किसको होता है ये। छोटे बच्चे स्पेशली 1 साल से छोटे बेबीज़ बहुत रिस्क में होते हैं। अगर वैक्सीनेट नहीं किया हो तो और ज़्यादा चांस होता है इनको, बहुत जल्दी से इन्फेक्शन होता है। इससे बहुत जल्दी बच्चा क्या करता है, इस डिज़ीज़ को, छोटे बच्चों को बहुत जल्दी ये डिज़ीज़ हो जाती है। नेक्स्ट, प्रिवेंशन। फर्स्ट है वैक्सीनेशन is the best way to prevent it, DPT vaccine. Second, ensure children get their regular immunization shots. Next, third हमारा है keep away from infected people, especially for babies. अब इसमें बोला है बच्चों को DPT वैक्सीन ज़रूर दिलवाना चाहिए। अगर किसी को ये बीमारी हो तो उसे रेस्ट करने दो, दूसरे बच्चों से दूर रखा जाए। प्री स्कूल टीचर्स को ये सिम्टम्स पहचानना आना चाहिए। इसमें यही बताना है कि बच्चे को क्या, अगर कोई बच्चा ऐसे सिम्टम्स बच्चे में दिखते हैं तो प्री स्कूल टीचर को ये तो बहुत जानना ज़रूरी है और ये पहचानना चाहिए। अगर ये दिक्कत कोई बच्चे में दिखती है तो उसे थोड़ा बच्चों से दूर रखना चाहिए, इन्फेक्टेड बच्चों से, और उसे अलग रखना चाहिए और तुरंत पेरेंट्स को और डॉक्टर से वैक्सीन की सलाह लेनी चाहिए। नेक्स्ट है ट्रीटमेंट।
Doctors may give antibiotics to kill the bacteria. Second, rest and lots of fluids help in recovery. Hospital care may be needed in severe cases, especially for babies. अब इसमें बताया है कि डॉक्टर क्या करते हैं, एंटीबायोटिक्स देते हैं. घर पर आराम, पानी और साफ हवा ज़रूरी है. सिवियर केसेस में हॉस्पिटलाइजेशन भी हो सकता है. मतलब कि इसमें बच्चे को हॉस्पिटल भी भेजा जा सकता है जब कोई ज़्यादा ही केस मतलब कि हाथ से निकल जाते हैं कुछ केसेस, तो बच्चों को हॉस्पिटल की ज़रूरत पड़ती है जिसमें बच्चे की देखरेख आसानी से हो सके डॉक्टर के ही मतलब अंडर. नेक्स्ट टॉपिक है, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा इम्पोर्टेंस इन प्री स्कूल. क्या इम्पोर्टेंस है प्री स्कूल के लिए. अब इसमें फर्स्ट बोला है टीचर्स एंड केयर गिवर्स शुड रिकॉग्नाइज सिम्टम्स अर्ली. सेकेंड, कीप सिक चिल्ड्रन एट होम टू प्रिवेंट स्प्रेडिंग. थर्ड, इन्फॉर्म पेरेंट्स अबाउट वैक्सीनेशन एंड हाइजीन. अब इसमें क्या है कि आप एक फ्यूचर में प्री स्कूल टीचर्स बनेंगे, तो आपको ये इसीलिए आपको ये बीमारी पहचानना आना चाहिए ताकि आप अपने छोटे स्टूडेंट्स की केयर अच्छे से कर सकें. आखिर में बात याद रखना कि बच्चे को वैक्सीनेशन और प्रोटेक्शन दोनों की नीड ही होती है. अगर ऐसे सिम्टम्स दिखें तो पेरेंट्स को बताएं और वैक्सीनेशन ज़रूर करवाएं. ये है इम्पोर्टेंस इन प्री स्कूल में टीचर्स की क्या इम्पोर्टेंस है, मतलब कि इसमें क्यों ज़रूरी है ये टॉपिक टीचर्स के लिए और स्टूडेंट्स के लिए DPSC. आई होप अब आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आ गया होगा कि हुपिंग कफ क्या होता है. हुपिंग कफ क्या होता है, सारे सिम्टम्स, प्रिवेंशन और ट्रीटमेंट मैंने सारे एक साथ एक्सप्लेन कर दिए हैं. अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलना. कमेंट में लिखना नेक्स्ट टॉपिक आप किस पे पढ़ना चाहेंगे. थैंक्स.